हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सभी? बारिश तो बहुत ज़्यादा हो रही है। तो आज के व्लॉग में भी यही बस बारिश का कुछ ये ब्रीफ होगा। सो वीडियो एंड तक देखना। तो चलते हैं, करते हैं स्टार्ट। आज के व्लॉग में हम जा रहे थे यहाँ चंदूसा से जो आगे ये कंडी के जंगल वहीं से, मगर बारिश होने की वजह से हम उतना बाहर नहीं घूम पाए जितना हमने सोचा था कि कुछ एक्सप्लोर करते जगहें या अंदर जाते जंगल में। तो बारिश की वजह से बस गाड़ी में ही रुकना पड़ा या गाड़ी से थोड़ा सा बाहर, फिर वहीं से ख़त्म करना पड़ा।